हेलो एवरीवन, सत श्री अकाल जी सारयां नूं। एक बारी एनका ला लीए, धुप बहुत आ। की हाल चाल ने? लो जी, अज फिर वीकेंड आपां हाइक ते निकले आ। अज आपां चले आ डिस्कवरी बे तों तुंगचुंग नूं। डिस्कवरी बे तों इधरों पिछे सीगियां काफ़ी पौड़ियां चढ़ के आपां आए हाँ। हुण आपां जाणा इधर ओ सामने, इतने घट्टो घट्ट 45 जिवें कहला डिग्री की चढ़ाई आ। यही चढ़ाई औखी है जी इतों थल्लों चढ़नी आ। तो अगे तो रस्ता तो लंबा, 4 घंटे का होना मेरे ख्याल 4-4.5, पर बहुत सोहनी हाइक आ। तो आ जाओ चलते अगे। सामने हो गई जी शुरू चढ़ाई अपनी, इस टाइप की है। उपर तो इदू भी टेढ़ी आ। तो यस, चलो वैदर कितना क्लीयर अज देखो। सामने कावलून हांगकांग सारा दिसदा। फेरी जा रही है जी डिस्कवरी वे तो जाती सेंट्रल नू। वो सामने सेंट्रल आ गया, IFC टावर। इधरले पासे ICC, उधर IFC। आपां हुणे इस जगह तो आया। ये जिहड़ियां बिल्डिंगां दिंदियां थोड़ियां जिहियां, इस बिल्डिंगां दे नीचे तो आए आपां। सामने वाले पहाड़ दे पर साइड साइड ते दी आए सी आपां। आपां चढ़दे चढ़ाउंदे अद्धे रस्ते आ गए। आ रहा अपना 1100 CC कुलदीप सिंह भी पहुँच रहा नेड़े ही। रेस से पैर दबी आ रहा वो भी। तो हुण आपां इधर इधर अगे जाना पिछे अपने। तो आ अपना है जो पीक है जिथे आपां पहुँचना वा। इत्थे तक तो चलो चल जाएंगे, वो अगे किवें पहुँचना वो देखदे हुण थोड़ी जिहा अगे चल के। वैसे तो कम लै लिया हुण आपां नेड़े ही पहुँच गए। वो देख लो आप किधरों आए हैं पिछे डिस्कवरी वे थले। तो इधर अपने सामने आ दे पहाड़ इतने पहुँचना। तो आ जाओ हुण आपां उपर चलते हैं। तो नाले अपने कबूतर नूं छड्डिया होया उत्ते, तो देखते हैं उन्हें की कैच करके लिया उत्तों, उहदी अख नाल की दिसदा। आ जाओ फिर उपर मिलते हैं। साढ़े कैप्टन साहब तो TC से पहुँच गए, परचम लहरा था उन्होंने। तो मनो TC वाले इन्नी नेड़े नहीं है, वो उत्ते आ लिया आपां जाना। वो रह गया आपां जी पहुँच गए टॉप ते पहाड़ी दे हुण, जिन्हों के कहिंदे आ लोफू ताओ। लोफू ताओ मीनस टाइगरस हैड। यह देखो इहदा साइनबोर्ड लोफू ताओ। लोफू ताओ दे आपां टॉप ते आ हुण। ते इधर
ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਵਿਊ ਉੱਪਰੋਂ ਦਿਸ ਰਿਹਾ। ਫਰੰਟ ਕੈਮਰੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਹਵਾ ਬਹੁਤ ਚੱਲਦੀ ਆ, ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰੁਕ ਰੁਕ ਕੇ ਆਵੇ, ਪਰ ਆ ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ, ਉੱਧਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਸੀਗਾ, ਉੱਪਰੋਂ ਟੌਪ ਤੋਂ ਨਜ਼ਾਰੇ। ਹੈਲੋ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਪਹਾੜੀ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਟਰਟਲ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸੋਚਿਓ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪੱਥਰ ਇਹ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਕੁਦਰਤੀ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇੱਦਾਂ ਕੱਛੂ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਨਜ਼ਾਰੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇ, ਪਹਾੜ ਪਹਾੜ ਪਹਾੜ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਮਿਲਣਾ, ਪਹਾੜ ਹੀ ਮਿਲਣੇ ਨੇ। ਪਹਾੜਾਂ ਦੀਆਂ ਵਾਦੀਆਂ ਅਤੇ ਵਾਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਗਡੰਡੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਆਪਾਂ ਠੇਕਾ ਲੈ ਰੱਖਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਨੀਚੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪਗਡੰਡੀ, ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਸ ਰਹੀ, ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ। ਵਾਓ, ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਗਈ, ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਧਰ ਜਾਣਾ। ਆਪਾਂ ਜੀ ਉੱਪਰੋਂ ਹੁਣ ਆ ਗਏ, ਥੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਤੂੰ ਛੂੰ ਵੱਲ ਨੂੰ, ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸੀਗਾ ਪਹਾੜ ਤੋਂ, ਉੱਥੋਂ ਕਾਫੀ ਥੱਲੇ ਆ ਗਏ। ਪਹਾੜ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਇੱਦਾਂ ਸੀ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੀਗਾ। ਲਓ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ 1100 ਸੀਸੀ ਵੀ ਧੂੰਆਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੋਟਰਵੇ 'ਤੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਆਏ, ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਧੂੰਆਂ ਮਾਰ ਗਏ ਸੀ ਇਹ ਵੀ। ਬਾਕੀ 1100 ਸੀਸੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਦੇਸੀ ਵਾਕਰ ਵਾਲੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਓ। ਆਹ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਉੱਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਰਸਤਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕ, ਉਹ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਉੱਧਰੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਇਹ ਇੱਧਰੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਟੌਪ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਟੌਪ, ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਟੌਪ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ, ਉਧਰਲੇ ਪਾਸਿਓਂ ਆਏ ਹਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਿ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਮਿਲੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ, ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਮੌਸਮ, ਕੋਈ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਵਧੀਆ ਹਵਾ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਸਮਾਂ 'ਤੇ, ਉੱਪਰ 1 ਲੀਟਰ ਪਾਣੀ ਐਨ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੀ ਫਿਰ ਹਾਈਕ, ਕਿਵੇਂ ਰਹੀ ਅੱਜ ਦੀ? ਬੜੀ ਔਖੀ ਆਏਗੀ ਭਾਅ ਜੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੰਧ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਚੜ੍ਹਾਈ, ਹਾਂ ਔਰ ਆਪਾਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਉੱਪਰੋਂ ਥੱਲੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਬੈਠ ਬੈਠ ਕੇ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਲੋਕ, ਕਿਸਰ ਕਿਸਰ ਕੇ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਲਿਪਰੀ ਬਹੁਤ ਸੀਗਾ, 45 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਤਾਂ ਉਹ ਸੀਗਾ, ਦੂਜਾ ਬਹੁਤ ਐਂਗਲ ਚੜ੍ਹਾਈ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ, ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਗੋਰਾ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਜਿਹਦੇ ਬੱਚਾ ਨਾਲ ਟੰਗਿਆ ਸੀ, ਅਰੇ ਹਾਂ ਯਾਰ ਧੰਨ ਸੀਗਾ ਉਹ ਇੰਨੀ ਸਪੀਡ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਆਇਆ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਬੱਚਾ ਪਿੱਛੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਨਾ ਡਿੱਗ ਪਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹ ਤੇਜ਼ ਤੇਜ਼ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ ਕਰਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਐਕਟਿਵ ਸੀਗਾ ਪੂਰਾ ਉਹ, ਔਰ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਆਉਣਾ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਸੀਗਾ ਉਹ। ਹਾਂਜੀ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਭਾਅ ਜੀ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਹੋਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਹੈਗੇ ਹਾਂਗਕੋਂਗ 'ਚ, ਆਓ ਹਾਈਕ ਕਰੋ। ਵੇਖੋ ਜੀ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਕੰਟਰੀ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ
सोहनिया बीचा, बहुत सोहनिया बीचा। यप हाँ जी, एयरपोर्ट दुनिया का बेहतरीन। यस डेफिनेटली। मकान MTR दुनिया की बहुत वधिया MTR और 24 आवर बस सर्विस। ट्रांसपोर्टेशन तो होंगकोंग की बेस्ट आ, ये तो गल मानने वाली है। उस तो बाद हाइक आ। यप। और एक हाइक इतने हैगी साडे, उन्होंने बोलते हैं शार्प पीक। शार्प पीक वो भी करनी यार। शार्प पीक तुम वेखोगे तकरीबन दुनिया के सारे हाइकर उत्थे आ के जो होंगकोंग आते हैं। हाइकर की नॉर्मल जो लोग आते हैं होंगकोंग की, मेरे ख्याल सब तो ज़्यादा जी मुश्किल उन्होंने मनिया जाता हले। हाँ जी, उत्थे बंदे ने हर साल 2-3 बंदे मर जाते उत्थे यार। ये डरावना गाते हैं तो प्लैन बना रहे हैं भी आप दिसंबर च करनी वह तो करते लोग, पर अपने लोगों ने नहीं बड़ा घटिया। चलो दिसंबर चलिए फिर, दिसंबर चलिए हूँ। चलो जी चलो, बनाइए एक दिन प्रोग्राम। जी मैं की फैमिली। हाँ तू पर काफ़ी देर होगी ना। हाँ जी हाँ जी, आ जाओ रिन्यू करो। ये आ कि जिन्हें भी भैन भरा साढ़े है करो, जे तुम किसी के नाल नहीं जाना दोवें मियाँ बीवी चल जाओ। हाँ रस्ते जा सू मिले ही होने मुंडा तो कुड़ी। यस इंडियन फैमिली मिली है हमने। पहली बार मिली है वैसे, कभी कोई मिलिया नहीं पहली। हाँ बहुत घट, बहुत घट। जो करो भाई सारे फिटनेस है और भी चलो ठीक है, चंगा लगता। कोई जरूरी नहीं है कि आप सारी दिहाड़ी घर ही बैठे रहिए। नहीं वीकेंड दे यार 2-3 घंटे कट लेने चाहिए। हाँ जी हाँ जी, काम भी करना, नेचर दे विच काम भी करते हैं, पर ठीक है। फिर भी जे तुहानू कोई होंगकोंग बारे पुछे ये ना पता हो वानचाई च गुरद्वारा तो जी इधर चुंगी मैंशन चिमचा जूई च, बाकी बाकी जी सानू नहीं पता। दो गल्लां दा पता बाकी सानू पता नहीं भाई भी होंगकोंग होर की है। इस करके होंगकोंग बहुत सोहना, एक देश सारिया सुविधावान। देखो जी ब्यूटी तो हर एक जगह पर हर एक चीज़ की होंगी, देखने वाली अख चाहिए। हुण होंगकोंग के जिहड़े आह नज़ारे ने पहाड़ों के उत्तों दिसदे ने, तुसीं आओ जे देखने तो किन्ना ब्यूटीफुल दिसदा व्यू, दिसदे रूह खुश हो जाती है। बादल साहब हमेशा गोवा लेके आते अपने बंदियां नूं। हाँ जी हैं की दिखाउण बीच, बीच अपने शेखू इन्नी सोहनी बीच आ, दुनिया की बेहतरीन बीच आ। खाण पीण मिल जाता, जो कोई वैजीटेरियन उन्होंने वैजीटेरियन मिल जाना। ना तुम बादल साहब रैकमेंड कर रहे हो ये हूँ कि नहीं? मैं तो कहना बादल साहब जो अगली बार उन्होंने बने कैबिनेट। अच्छा जे कोई बंदा बंदा भजन लगे तो होंगकोंग लै आए। ठीक है सेवा अं कर देंगे। हाँ जी हाँ जी, तो नाले बंद ने मुड़ के नैक्सट टाइम क्या करना, बादल साहब गोवा नहीं, नो मोर गोवा, नो मोर गोवा, होंगकोंग चलना। नाले इतने पहाड़ियाँ भी है, नाले बीचा से घुमावे तो नाले इधर हाइकों से घुमावे। हाँ पर ट्रालिया के ढेटे ना वो हाइक करने वाले नहीं होंगे। ਕਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਉੱਤੋਂ ਚਾੜ ਤਾਂ ਲਵਾਂਗੇ ਔਖੇ ਸਿਖਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਤਰਨਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਚਲੋ ਚਲੋ ਜੀ ਐਨੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਲੰਬੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੁੱਕਣੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਚਲੋ ਖਤ ਨੂੰ ਤਾਰ ਸਮਝਣਾ ਠੀਕ ਆ ਜੀ। ਓਕੇ ਜੀ ਫਿਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਗਏ। ਬਾਏ ਬਾਏ ਜੀ। ਓਕੇ ਜੀ ਬਾਏ।